तो दोस्तों पहले आप लोग को ये साउंड इफेक्ट सुने, फिर ये सुने। तो इस तरह का साउंड इफेक्ट कहाँ से लेकर लाए और नो कॉपीराइट से किस तरह का बचे, चलिए आप लोग को सीधे होम स्क्रीन लेके चलते हैं और दिखाते हैं। तो आप लोग को कोई भी एक क्रोम ब्राउजर या फिर गूगल में आके आपको सर्च करना है मैं इनसाइट करिएगा। सर्च करके देखिए फर्स्ट में ही आ जाएगा इसका वेबसाइट। और देखिए यहाँ ढेर सारा है, जो भी आपको लेना है ले सकते हैं। देखिए ये देखिए, ये देखिए, ये कोई भी ले सकते हैं, सब नो कॉपीराइट है। तो यहाँ से यूज करें और अपने वीडियो कॉमेडी करते हैं या फिर ब्लॉगिंग करते हैं, सब में यूज कर सकते हैं। हर तरह का यहाँ पर इफेक्ट मिल जाएगा आप लोग को। तो कैसे लगा इन्फॉर्मेशन कमेंट जरूर बताएं और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें।